حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحسين معه اللادون ولا يودي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نات موجود ولا جل ممدود فترى الخلائق بقدرته وانتشر الرياح برحمته ووتدى بالصخور ميادان أرضه ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشير النذير والسراج المنير حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين لا سيما الإمام المبين بقية الله في الأرضين الحجة الثانية الإمام المهدي المنتظر صلوات الله وسلامه عليه أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن ابنتي فاطمة ملجأ الناس ایک شعر بات پڑھی ہے محمد وآل محمد صلی اللہ علیہ محمد وآل محمد عزیزان گرامی اللہ کے رسول کی ایک بڑی مشہور اور حدیث ہے جس میں اللہ کے رسول ارشاد فرماتا ہے اے انسانوں میری بیٹی فاطمہ انسانوں کی پناہ گاہ ہے انسانوں کا سہارا ہے یہ ایک دو جملے کی حدیث ان ابنتی فاطمہ ملجأ الناس تو ایک ملجأ الناس اور پہلا جملہ ان ابنتی فاطمہ آج شب جمعہ ہے تو مجھے بہت مناسب لگا کہ میں اس حدیث کو اپنا سرنامہ کلام قرار دوں ایک چھوٹا سا مقدمہ اور پھر چند باتیں بیوی کے سلسلے میں عرض کرتا ہوں اور پھر انشاءاللہ اسی سے ربط مصائب اور ختم اور دعا دنیا میں جب اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھیجا تو یہ تو یقینی ہے کہ یہ دنیا کوئی جنت نہیں ہے یہاں ہر انسان کو آ کر اپنی زندگی سے لڑنا پڑتا ہے اور شاید اس سال تو سارے دنیا کے لوگوں نے دیکھا کہ کیسے انسان ایک چھوٹے سے وائرس سے جب لڑنے کی بات آتی ہے تو لڑتا ہے اور پریشان بھی ہوتا ہے نا یہ تو کوئی دنیا وہ جگہ کا نام ہے جہاں اتار چڑھاؤ بہت زندگی میں آتا ہے کوئی انسان ایسا نہیں ہے کہ اس دنیا میں آیا ہو اگرچہ یہ کہا جاتا ہے کہ بعض لوگ سونے کا چمچ منہ میں لے کر پیدا ہوتے ہیں لیکن ان سے بھی اگر آپ پوچھئے کہ بھئی دنیا میں کوئی تکلیف نہیں آئی آپ کو کوئی پریشانی نہیں آئی کوئی سختی نہیں آئی کوئی اتار چڑھاؤ نہیں آیا تو کوئی انسان ایسا نہیں ملے گا جو یہ نہ کہے کہ میری زندگی میں اتار چڑھاؤ آیا میں نے کہا ایک روایت میں ہے آپ اسی سے اندازہ لگا لیجئے کہ جناب موسیٰ علیہ السلام نے خدا سے مناجات کرتے ہوئے عرض کیا کہ پروردگار یہ کیسی تکلیف کی جگہ پر بھیج دیا
जहां उठते बैठते जो है एक कदम उठाते हुए भी इंसान को तकलीफ का सामना करना पड़ता है। तो खुदावंद आलम ने इसके जवाब में बड़ा अजब जुमला फरमाया, फरमाया मूसा मैंने नहीं भेजा है। आप गौर कीजिएगा यह जुमला, कहा मूसा मैंने नहीं भेजा है, मैंने तो तुम्हारे बाप को जन्नत में रखा था, मैंने तो पैदा करके आदम को रखा कहां था, जन्नत में। और फिर जो है वो जन्नत से खुद बाहर निकले हैं, तो ये इल्जाम मुझ पर ना दो कि ए अल्लाह कैसी जगह भेज दिया। ये तो अपने बाप से पूछो कि उन्होंने खुद पहले से, मैंने बताया पहले से ऐलान किया कि इस जगह रहो, कुला मिन्हा। ये जो जुमला है कुरान का, फकुला मिन्हा मा शेत, हे आदम हव्वा इस जगह पर रहो और जो चाहो खाओ, कुछ तकलीफ नहीं है, जन्नत है ये, तो रहो, लेकिन एक शर्त है मेरी कि मुफ्त में कब खिलाऊंगा, जब मेरी बात मानोगे। आप ये जुमला, मेरी बात मानोगे तो तुम्हें मुफ्त खिलाऊंगा, लेकिन मेरी बात नहीं मानोगे तो फिर लड़ो और खाओ, फिर लड़ो और खाओ, तकलीफ उठाओ और फिर खाओ, मेहनत करो, मशक्कत करो, फिर तुम्हें इसका नतीजा मिलेगा। तो फिर जनाब मूसा थे, जनाब मूसा की खसूसियत यह है कि जनाब मूसा अल्लाह से बात, सवाल और जवाब कर लेते थे, पूछ लेते थे, कहते ए अल्लाह मेरे बाप ने ऐसा किया तो मुझे क्यों, ठीक है जनाब आदम ने यह काम किया है, मेरे बाप ही सही, लेकिन उन्होंने किया था तो मुझे क्यों, ये मुझे क्यों इस दुनिया में भेजा गया। तो कहा मूसा तो ये बात अपने बाप से क्यों नहीं पूछ लेते, मुझसे क्यों पूछ रहे हो। आप तो जो करे, मैं जिस मंजिल में आपको लाना चाहता हूं, और कि मूसा ये बात अपने बाप से खुद पूछ लो, कहा ए अल्लाह मैं कहां वो कहां, वो पहले इंसान है और मैं बनी इसराइल का कितने सालों सैकड़ों सालों के बाद आने वाला नबी हूं, तो परवरदिगार मैं कैसे पूछ सकता हूं। कहा मूसा मैं तुम्हारा खुदा मीडिएटर बन जाता हूं, मैं तुम्हारा खुदा बीच में पड़ जाता हूं, मैं तुम नहीं कर सकते मैं कर सकता हूं, तुम्हारे बाप का सामना तुमसे करवा देता हूं, यही सवाल खुद कर लो। है ना, एक बहुत मंतकी बात है, एक लॉजिक है इसमें। कहा मूसा खुद ही पूछ लो। कहा अल्लाह अगर ऐसा हो सकता है तो बहुत अच्छा है कि मैं खुद ही पूछ लेता हूं कि क्यों ऐसा हुआ। एक सलवात पढ़ी है, मोहम्मद वाले मोहम्मद वालेकुम सलाम। खुदा ने जनाब आदम को जिंदा किया और हिजाब हटा दिया, कहा मूसा तुम्हारा बाप तुम्हारे सामने मौजूद, जो पूछोगे जवाब देगा, तुम नबी हो, मेरी कुदरत यह है कि मैं उनको सामने लाकर तुम्हारे सामने रख दूं, पूछो। अब जनाब मूसा ने पूछा कि बाबा आदम आपने दुनिया की चॉइस क्यों की, दुनिया में क्यों आए, अगर आप जन्नत में रहते तो हम सब आज मौज कर रहे होते, हमें कोई तकलीफ नहीं होती थी, हमें जिंदगी में उतार चढ़ाव का सामना नहीं करना पड़ता था, आपकी वजह से हम भी दुनिया में मुश्किल, रोज मुश्किल का सामना करते। अच्छा अगर आप इस बात को बनी इसराइल की तारीख पढ़े तो कैसी बनी इसराइल ने तकलीफ उठाई है, 400 साल की क्या 100 साल की खाली तारीख पढ़िए, तो आपको पता चलेगा कि बनी इसराइल ने नाको चने चबा लिया है,
इतनी मुश्किल जिंदगी। आप अगर कभी इस बात को सोचे कि अगर आपसे कोई काम कहे कि एक पैर तुम्हारा ऊपर बांध देता हूं, एक हाथ, अब चलो ये सामान उठाकर, कितना मुश्किल काम है। लेकिन बनी इसराइल ने ऐसा किया है, तारीख ने कहा है, फिरौन ने ऐसा उनसे करवाया। तो उनको तो ज्यादा इस बात का एहसास था कि हमने तो आप कह सकते हैं कि चक्की में पिस के काम किया है, इतनी सख्तियां उठाई हैं। तो अब जब सामना हुआ, पूछा जनाबे मूसा ने कि बाबा अगर आप, तो जनाबे आदम ने उल्टा एक सवाल किया, कहा मैं तुमसे पूछना चाहता हूं मूसा, तुम मुझसे इतने 100 साल के बाद ये सवाल कर रहे हो, तो मैं तुम्ही से एक सवाल करके तुम्हें बात समझाई देता हूं। पूछा, हे अल्लाह, पूछिए। कहा अल्लाह ने मुझे कहां का खलीफा बनाया था? इन्नी जाएलुन फिल अर्द खलीफा, कुरान में अल्लाह ने ऐलान किया कि मैं, अरे मेरे फरिश्तों गवाह है ना, मैं इनको जनाब आदम को जमीन पर खलीफा बना रहा हूं। तो मूसा, मुझे अल्लाह ने कहां का खलीफा बनाया था? कहा जमीन का खलीफा बनाया था। कहा रखा कहां था? कहा रखा तो जन्नत में था। कहा बनाया कहां का? जमीन का। रखा कहां? जन्नत में। और फिर ठीक है ए मूसा, यह बात तुम्हारी ठीक है कि अल्लाह ने मुझे जन्नत में रखा, लेकिन बनाया था जमीन के लिए, ठीक है। अब उसके बाद वाला देखिए दूसरी चीज का, मूसा अल्लाह का लुत्फ यह है कि कोई यह ना कह सके कि मुझे तकलीफ में रखा इसलिए मुझे जन्नत में रखा, यह अल्लाह का काम है। उसने कोई उस पर एतराज ना कर सके, उंगलियां ना उठाए कि अल्लाह को देखो उसने हमें मुश्किल में डाल दिया, तो उसने रखा हमें जन्नत में, लेकिन बनाया था कहां? और ए मूसा एक बात जान लो, अगर जन्नत में रहता तो आज तुम पैदा ही ना होते यह सवाल करने के लिए, इसलिए कि जन्नत पैदा करने की जगह नहीं है, वहां तो आराम और सुकून में रहने की जन्नत है। मूसा दुनिया में आए इसलिए कि नस्ल इंसानी बढ़ सके, अगर इस दुनिया में ना आए होते तो जन्नत में एक आम नहीं हो सकता है। जनाबे मूसा ने एक बार सोचा कि आज इतने साल के बाद मैं नबी बन गया हूं, तो ये किसकी बिना पर बन गया? अगर उनकी औलाद ना होती, नस्ल इंसानी ना बढ़ती। तो यह रवायत खुद इस बात को पता देती है कि खुदा ने बेशक हमें दुनिया में भेजा जो सख्ती की जगह है, लेकिन ऐसा नहीं किया कि सख्तियां तो बनाई हो, हल ना दिया हो। देखिए यह एक बड़ा अल्लाह का लुत्फ है कि जिसने हमें इस दुनिया में ऐसी जगह भेजा जो बड़ी सख्तियों, मुश्किलात और टकराव की दुनिया है, वहीं खुदावंद आलम ने हर टकराव का एक रास्ता बताया। कहा जान लो ये दुनिया जहां तुम्हें सख्तियां है ना, उसी सख्तियों में मैं तुम्हारे लिए सुकून का रास्ता बना दूंगा, उसी सख्तियों में तुम्हारे लिए मुश्किल का हल बना दूंगा। अब एक सवाल है कि जितनी बड़ी मुश्किल होती है उतना ही उसका हल ज्यादा मुनासिब होना चाहिए, नहीं? कि अगर मुश्किल बड़ी है और अगर मुश्किल ऐसी हो जो हल ही ना हो रही हो, ऐसी मुश्किल हो, अगर आप थोड़ा सा और अल्फाज बदल के कह दूं मैं, तो ये कह दूं कि अगर अल्लाह एक ऐसी मुश्किल पैदा करता है जो नेचर से ताल्लुक रखती है, तो वो हल कौन करेगा, है ना? आप थोड़ा और अल्फाज बदल के कह सकते हैं कि अगर जो है एक ऐसी मुश्किल है जो दवा खाने से हल हो सकती है, तो हम कह देंगे दवा भी है और मरज भी है, उसी ने पैदा किया है, दवा भी पैदा किया है और मरज भी पैदा किया है। लेकिन अगर मुश्किल गैर तबीई हो, अगर मुश्किल जो है
क्या हो, लायन हल हो, तो फिर क्या? तो अल्लाह ने कहा कि घबराओ नहीं, ऐ इंसान घबराओ नहीं, जितनी बड़ी मुश्किल दूंगा उतना बड़ा हल भी पेश करूंगा। शायद यही वजह थी कि पैगंबर तो रहमत बनकर आए थे, आलमीन के लिए रहमत बनकर आए थे, लेकिन अल्लाह का रसूल ये सबसे बेहतर तौर से जानता था, सबसे बेहतर तौर से समझता था कि इस दुनिया में मुश्किलों का एक समंदर है, तो जिस तरह समंदर मुश्किलों का है उसी तरह हल करने वाली एक ऐसी जात होना चाहिए कि समंदर भी उसके सामने छोटा पड़ जाए। एक सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अब इसके मुकाबले में आप सोचिए कि अल्लाह ने मुश्किल बनाई बेहद, तो कहा कि एक ही जात को भेज देता हूं कि जो उससे पनाह मांगे, जिस मुश्किल की पनाह मांगे उसको पनाह देगी मेरी फातिमा, है ना? ये बड़ा अजब नहीं है आपको? और वो भी देखिए, यही एक तारीखी जुमला कहना चाहता हूं, ये बात समझने की है कि वसीला जो है, वसीला का एक माना तो यह है कि इंसान हदफ तक पहुंच जाए, ठीक है? लेकिन हम दुनिया में जब है तो यहां दो तरह की चीजें मानी जाती है, एक मादी, एक मानवी रूहानी, ठीक है? मादी आप मिसाल लेना चाहे तो चलिए मैं आपको एक तारीखी हदीस की एक मादी मिसाल सुनाता हूं कि अगर वसीला तलाश करना है मादियत में तो क्या, मादियत के लिए एक वसीला है और एक मानवियत के लिए एक वसीला है, ठीक है? आप, मैंने इसीलिए कहा कि लफ्ज याद रखिएगा, वसीला कहते हैं, एक लुगवी माना यह है कि इंसान को मकसद तक पहुंचा दे, लेकिन हदीसों में जो वसीले का दो माना इमामों ने हमारे बताया, एक माना बताया कि वसीला कहते हैं जन्नत के उस बुलंद दर्जे को जिसमें अल्लाह का रसूल कह रहा है फसलुल वसीला मिन अल्लाह, तुम अल्लाह से वसीला तलब कर लो, ये तलब कर लो, यानी क्या, यानी जन्नत के बुलंद दर्जे को अल्लाह से मांगो, एक ये वसीला है। लेकिन दूसरा माना जो मौला अली अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, वो इरशाद फरमाया के जानो, वसीला कहते हैं उस चीज को जो खुदा की बारगाह में इतना कबूल हो कि जब गुनहगार बंदा उसको खुदा की बारगाह में लेकर आए तो रहमते खुदा बरसने लगे, रहमते खुदा हम तक पहुंच जाए, उसको कहते हैं। फिर बहुत सारी चीजों को मौला ने गिनाया कि भी देखो ये भी वसीला हो सकती है, मैं उसमें जाने के बजाय माना चाहता हूं पहले यह जुमला आपको सुना दूं कि आप इसी मादी वसीले के बारे में, आज आप और मैं क्या करते हैं, एक बारिश आ जाए, बारिश रहमत भी है लेकिन कभी जहमत बन जाती है, रहमत तो है लेकिन कभी जहमत बन जाती है, और अगर जहमत बनती है तो क्या करते हैं इंसान, एक तो हल हो, आखिर इसका कोई हल है तो क्या करते इंसान, छत ढूंढता है, यही करता है ना कि इंसान छत ढूंढता है, कोई ऐसी जगह चले जाऊं जहां इससे बच जाऊं, है ना? एक आंधी आ जाए, एक आजकल जलजला मसल कभी जलजला आ गया तो क्या करेंगे हम, एक पनागाह ढूंढेंगे, नहीं? मैंने कहा तारीखी एक हदीस सुनाता हूं, ये तारीखी हदीस आप देखिए, इसमें एक नबी, वो भी मसीहा जिसको ईसा इब्न मरियम कहा जाता है, ईसा इब्न मरियम का एक खास रुतबा है खुदा की निगाह, आप कभी सोचिए 32 या 33 बार से ज्यादा अल्लाह ने या ईसा इब्न मरियम कह के कुरान में मुखातब किया, और यह कहा कि यह आया मसीहाई करने, मसीहाई का मतलब ही होता है जिसका इलाज तुम्हारे पास नहीं है वो इलाज बता देगा तुम्हें, है ना? तो जो खुद मसीहा हो जब माती चीजों के बारे में आता है तो क्या करता है, वो रवायत आप सुन लीजिए। अब हवारियों के साथ जनाब ईसा निकले, हवारियों के साथ, उनका तरीका यह था कि हवारियों को साथ में लेते थे अल्लाह का पैगाम एक गांव से दूसरे, दूसरे से तीसरे, इसी तरह। तो हवारियों को लेकर निकले, जैसे ही निकले एक जोरदार आंधी और बारिश के साथ,
अब नबी खुदा है वो तो मसला नहीं था, लेकिन हमारियों ने जब ये देखा तेज आंधी और तेज तूफान है तो फौरन क्या किया उन्होंने, जनाब ईसा से कहा कि वो दूर जो है पहाड़ में एक दर्रा है वहां पना लेते हैं, वहां गए दौड़ के। जनाब ईसा भी और हमारी भी जब दर्रे के पास पहुंचे देखा एक शेर बैठा हुआ, तो अब एक नबी पर शेर जो है हमला नहीं कर सकता, लेकिन बाकी लोग वो डर गए और वहां से भागना शुरू किया। तो दूर देखा एक खैमा है, जब खैमे में वहां पहुंचे खैमे में देखा तो ये एक मस्तूरात एक औरत बैठी, उनका ये कैसे हो सकता है कि हम यहां इसके खैमे में। तो फिर अब दूसरी जगह देखा एक शेड है एक साया है वहां भागने लगे, लेकिन नबी ये खुदा था अल्लाह याद आया, कहा ए अल्लाह तेरा मसीहा भाग रहा है इस आफत से, कभी दर्रे की तरफ कभी खैमे की तरफ कभी साये की तरफ, ए अल्लाह सबको पना दे रहा है नबी को नहीं देगा। जवाब क्या आया, गजब का जवाब आया, जवाब आया मसीहा तुम भाग रहे हो, तुमने कब मुझसे पनाह मांगी, अगर पनाह मांगते तो जिस चीज से भाग रहे हो उसी को पनाहगाह बना देता था। ये इसको कहते हैं माती मुश्किल में आप क्या करेंगे, एक तरीका यह है कि आप खुदा से रुजू कर लीजिए, या इस तरह की चीज है तो आप खुद ही उसका तलाश कर लीजिए हल, बीमारी आई है तो दवा खा लीजिए, ये है ना ये चीज, मैं दूसरी तरफ जाना चाहता हूं, लेकिन एक चीज का हल नहीं है आपके पास। ठीक है, आज बहुत सारे मरज है जिसको जो लाइलाज है, बहुत सारे मरज हैं जो डॉक्टर कह देते हमारे पास इसका कोई इलाज है ही नहीं, है ना, एक मरज ही नहीं है, आज बहुत सारी इस तरह की चीजें हैं। आज एक मिसाल है, बच्चे बहुत सारे बच्चे जो नाकिस पैदा हो रहे हैं, उनकी खिलकत में कोई ऐब है, उनके पास उसका कोई इलाज नहीं। तो ऐसे हजारों मुश्किल है जिसका इलाज नहीं है, है ना। तो अब सवाल यह है कि अल्लाह जो है अल्लाह की रहमत तो इससे बहुत बड़ी चीज है कि मुश्किल हो उसका हल ना हो, यह कैसे हो सकता है कि मुश्किल हो और उसका हल ना हो, तो फिर क्या करें। देखिए यहां एक सवाल आता है, अगर मुश्किल हो हल ना हो तो रहमत खुदा पे सवाल आता है कि अल्लाह ऐसी जगह भेज दिया जहां मुश्किल तो है लेकिन हल नहीं है। अल्लाह कहता है कोई मुश्किल मैंने पैदा ही नहीं की इससे पहले कि उसका हल पैदा ना करूं। ठीक है, तो अब ये ला हल मुश्किलों का हल क्या है, है ना एक सवाल। अब यहां पर आकर वो हदीस पढ़िए, अल्लाह का रसूल कहता है जिसकी जहां तुम्हें कोई रास्ता नजर ना आए, जहां मुश्किलें आकर तुम्हारे कदमों को रोक दे, जहां मुश्किलें आकर तुम्हें हैरान और परेशान कर दे, वहां मेरी बेटी को पुकारो, अल्लाह मेरी बेटी के जरिए से तुम्हारी उस मुश्किल को हल कर देगा। एक सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अब आप सोचिए जब कोई बात कही जाती है ना तो फिर एक सवाल दूसरा भी आता है, यही एक सवाल पैदा होता है, वो सवाल क्या होता है कि भाई मौलाना आप बड़ी आसानी से कह रहे हैं कि जहां कोई इलाज ना हो वहां अल्लाह का रसूल कह रहा है आओ मेरी बेटी इलाज बन जाएगी, जहां कोई पनाहगाह ना हो आओ मेरी बेटी तुम्हारे लिए पनाहगाह बन जाएगी, जहां कोई शिफा ना मिल रही हो आओ मेरी बेटी तुम्हें शिफा अदा करेगी, जहां कोई छत ना हो आओ मेरी बेटी तुम्हें छत फराहम करेगी। ये तो बहुत बड़ी बात है ना, ये तो एक छोटी सी बात तो है नहीं, लेकिन एक जुमला अगर मैं कह दूं तो आप किसी हद तक इस बात को बड़ी आसानी से समझ सकते हैं। देखिए जो रहमत बनकर आया हो आलमीन के लिए, वो मारसल्लाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, मैं मेरे हबीब मैंने रहमत आपको जर्रे जर्रे दुनिया के कायनात के जर्रे जर्रे के लिए आपको रहमत बनाकर भेजा है ना। ये तो अब एक सवाल है, ऐ अल्लाह के रसूल आप तो खुद रहमत कायनात के लिए बनकर आए, आपके लिए कोई मुश्किल है,
सवाल बजा है नहीं, अल्लाह के रसूल से पूछूं, आप भी पूछिए, ऐ अल्लाह के रसूल माफी चाहता हूं, लेकिन एक सवाल तो मेरे अंदर आपके अंदर किसी के वहां पैदा होता है, बड़े अदब से आपसे सवाल करता हूं, ऐ अल्लाह के रसूल बताइए आपकी जिंदगी में कोई मुश्किल है या नहीं है, है ना, है या नहीं है, आपको कहना होगा है, ठीक है। और अगर थी तो अल्लाह के रसूल ने हल क्या ढूंढा, अल्लाह के रसूल ने उसका हल ढूंढा या नहीं ढूंढा। आप कहेंगे उसका अल्लाह के रसूल ने हल ढूंढा तो क्या था, आप अब रवायतें पढ़ लीजिए, रवायतें आप पढ़ लीजिए कि अल्लाह के रसूल को जब परेशानी आई तो एक सीधा सा जुमला मैं पढ़ देता हूं आपके लिए, हदीस है किसा में अल्लाह के रसूल ने जुमला फरमाया, इन्नी अजिदु फी बदनी ज़ौफा, मैंने जब अपने बदन में कमजोरी महसूस की तो कहां पना लिया, है ना, पनाहगाह तो चाहिए थे रसूलुल्लाह को, तो कहां आए, आए बैत फातिमा में आए, और ये कहते हुए आए, ये खाली देखिए ये बताने के लिए शायद हमें था कि पैगंबर कहते हुए आए बेटा मैं अपने बदन में ज़ौफ महसूस करूंगा, आलम इस्लाम को मुखातब करके कहूं, इतने सारे बैत थे रसूलुल्लाह के पास, इतने सारे घर थे, किसी के पास चले जाते कहते थे तुम मेरी जो है बहुत अच्छी बीवी हो, मैं तुमसे बहुत अच्छे ताल्लुकात रखता हूं, मेरे बदन में ज़ौफ पैदा हो गया है, तुम मेरे ज़ौफ को दूर कर दो, कह सकते थे या नहीं कह सकते थे। लेकिन जो सारी दुनिया के लिए रहमत बनकर आया है वो ये कैसे कह सकता है, वो कह देगी कि अल्लाह के रसूल आप मेरे लिए रहमत बनकर आए हैं तो आप मुझसे ही रहमत मांग रहे हैं, लेकिन यही बात बेटी के बारे में नहीं कह सकते, क्यों, इसलिए कि उसी रसूल ने फरमाया है देखो मेरी फातिमा, मेरी फातिमा मेरा रूह, मेरी रूह है, जब बदन बीमार होता है तो रूह मदद के लिए आती है, ठीक है, यही एक जुमला कह दूं और आगे बढ़ जाऊं, तो जो आलमीन का रहमत, आलमीन के लिए रहमत बनकर आया, जब उसको भी ज़ाफ महसूस हुआ तो आया किसके पास, यह कहते हुए आया कि मेरे बदन में कमजोरी है बेटा अपनी चादर दे दे, तो जिस फातिमा की चादर में इतनी तासीर हो कि वो पैगंबर के वजूद से ज़ाफ़ दूर कर सकती हो, रहमत का पैकर जो है उसके वजूद से ज़ाफ़ दूर कर सकती हो, तो जो रहमतुल आलमीन के लिए कर सकती हो वो गुनहगारों के लिए क्यों कर नहीं कर सकती है। एक सलवात पढ़िए मोहम्मद व आले मोहम्मद पर, मोहम्मद अजीजाने गिरामी, इसीलिए एक जुमला कह के बड़ी जल्दी से आगे बढ़ना चाहता हूं, मैं दूर तक आपको ले जाना चाहता हूं, बीबी के बारे में कुछ और बात करना चाहता हूं, 12 मासूमीन, ठीक है, हमारे मासूम इमाम जो है ना वो ऐसी जात है कि एक जुमला कहने को बड़ा ये रवायतों का जुमला है कि जिनकी बिना पर कायनात उनके इर्द गिर्द घूमती है, इमामत होता ही है, इमामत होती ही है, और अब जब मसला आता है तो जरूर यहां पर आने के कोई एग्जाम्पल पेश कर दूं, तो एग्जाम्पल एक पेश कर देता हूं, मैं एक मिसाल ले आता हूं, एक आदमी था बगदाद से, रवायत का जुमला है, बगदाद से आता था और हमेशा चौथे इमाम के लिए तोहफे लाता था, ठीक, जो तोहफे लेकर आया, एक साल बीवी ने कह दिया हर साल अपने आका के लिए तोहफे ले जाते हो, कभी तुम्हारा आका भी तुम्हें तोहफा देता है, तुम कुर्बानियां देते हो, तुम्हारा आका कभी नहीं देता। उसने कहा तुम इस तरह की बात ना करो, आज तारीख, वो हदीस का जुमला है, क्या जिस इमाम को मैं मानता हूं कायनात उसके इर्द गिर्द चक्कर खाती है, वो ऐसा कोई इमाम नहीं है कि मैं खाली ले जाता हूं और उसके हाथ में कोई पावर और ताकत नहीं है। तो कहा कि अगर ताकत है तो फिर तुम्हारा तोहफा क्यों लेते हैं, है ना, एक सवाल, आप तुम्हारा तोहफा क्यों लेते।
उसने फिर से कहा कि तुम मुंह बंद रखो, मैं अपनी खुशी से अपने आका के लिए ले जाता हूं। कभी मेरे आका ने जर्रा किसी से दुनिया में किसी चाहने वाले से नहीं मुतालिबा किया, मुझसे क्या तलब करते हैं, ये तो मेरी खुशी है कि मेरा आका वो तोहफा मुझसे कबूल कर लेता। ठीक है, ये दूसरे साल चला गया इमाम के पास। इमाम ने फरमाया आज तुम हमारे वहां मेहमान हो, दावत है तुम्हारी, बैठो, मुझे खाली दो जुमला सुनाना है, फिर आया वो जुमला कहना है। आज तुम्हारी दावत है, आ गए, दावत खाना खत्म हुआ। इमाम ने एक सुन्नत बताई, देखिए हमारे वहां सुन्नत नहीं है, आज ये चीजें गुम हो गई हैं कहीं। इमाम ने फरमाया आगे बढ़ो, मैं तुम्हारा हाथ धुला दूं। उससे कहा आका ये कैसा गजब कर रहे हैं, एक गुलाम का आका कहीं हाथ धुलाता है, ये कैसे हो सकता है। फरमाया पैगंबर की सुन्नत यह है कि मेजबान मेहमान के हाथ धुलाए, ये पैगंबर की सुन्नत है। उसे कहा नहीं मेरे आका, मेरा दिल जो है गवारा नहीं करता है कि मैं आपसे आप मेरा हाथ धुलाए, मेरे हाथों में पानी डाल नहीं। कहा फिर तुम्हारा दिल क्या कहता है। कहा मौला मैं आपके हाथ धुलाऊंगा, गुलामी का तकाजा है कि मैं आपके हाथ धुलाऊं। ठीक है, इमाम ने कहा मेरे पानी हाथ से पानी गिरेगा तो लगन रखना ताकि धुवन उस बर्तन में जमा हो जाए। ठीक है, इमाम ने कहा पानी डालो मेरे हाथों पे, डाला उसने। जब पानी डाला इमाम ने फरमाया क्या गिर रहा है, क्या गिर रहा है। जैसे ही कहा कि क्या गिर, कहा मौला पानी तो होगा, कहा जरा गौर से देख लो, बस ये जुमला कह रहा था कि गौर से देखो। उससे अब पलट के देखा तो 1/3 लगन जो है मरजान से भर चुकी थी। तो एक जुमला कह रहे कि जिसकी आंखों में इतनी ताकत हो कि पानी धुवन को कह दे कि ये मरजान है, उसको इमाम कहते हैं। ठीक है, उसको इमाम कहते हैं। ठीक है, तारीख ने कहा आप दो जुमला और सुन लीजिए, फिर से डालो। उसने डाला, कहा आप क्या देखते हो। उसने कहा मौला सब्ज रंग की मोतियां नजर आ रही हैं। कहा फिर से डालो, फिर से डालो, कहा आप क्या देखते हो। कहा सफेद मोतियां दे रख रही है। इमाम ने कहा ये सब अपनी बीवी के लिए ले जाओ। जैसे ही ये कहा कि अपनी बीवी के लिए ले जाओ, उससे कहा मेरे आका मेरी और मेरी बीवी की बातें आप तक किसने पहुंचा दी, ये तो हम बगदाद में बात कर रहे थे, आप तक कैसे पहुंच गई। तो इमाम ने फरमाया तुम्हारा इमाम वो है जो जर्रे जर्रे से बाखबर होता है, तुम्हारे घर की बातें क्या मसला है। ठीक है, अब एक जुमला है देखिए, एक और उससे जब ये जाकर बीवी को दिया और उसने देखा तो बोली तुम्हारे इमाम इतना सर्वतमंद है कि इतनी सारी तोहफे हमें मिल गए। फरमाया ये तुम जो सोच रहे हो कि इतना सर्वतमंद है, ये सर्वतमंदी की बात नहीं है। फिर क्या क्या है, क्या ये तो हमारे इमाम का धुआन है हाथों का। तो जिसके हाथों का धुआन ऐसा हो, उससे कहा मैं उस इमाम से मिलना चाहती हूं, ले चलूंगा अगले साल। लेकर आया, अब इधर मिलने की बारी आई, लेटने की बारी आई और उसका इंतकाल हो गया। शौहर दौड़ता हुआ है, आका मेरी बीवी आपसे मिलने के लिए आई थी लेकिन वो तो इस दुनिया से चली गई। इमाम ने कहा नहीं, वो सही वो सालिम अपने घर में बैठी हुई। उसने कहा आका मैंने खुद चादर ओढ़ाई है, मेरे आका मैंने खुद चादर ओढ़ाई। अच्छा तुमने खुद चादर ओढ़ाई, कहा का मैं कह रहा हूं जाओ वो सही सालिम बैठी हुई। ये पलट कर गया, पलट कर गया तो जब देखा तो वो आराम से बैठी हुई है। तो उसने कहा क्या हुआ तुम्हें, मैंने तो तुम्हें खुद चादर हाथ। उसने कहा मेरी रूह कब्ज हो रही थी, फरिश्ता मेरी रूह कब्ज कर ले। पूछा फिर क्या हुआ, कहा मैंने एक इंसान को अपनी तरफ आते हुए देखा। का कपड़े का बताओ, रंग बताओ क्या पड़े हैं वो। उससे बोले ये कपड़ा पहन रहे थे, हमामा कैसा था, ये रंग का था, शक्ल सूरत कैसी थी। कहा ये सी थी,
कहा देखोगी पहचान लोगी, कहा हाँ बिल्कुल पहचान लूंगी। कहा उससे क्या कहा, कहा उसने फरिश्ते से कहा मैंने 30 साल इसको और उम्र अता कर दी है, इसकी रूह तुझे वापस कर दे। उससे रूह वापस किया, मैं जिंदा होकर बैठ गई। कहा पहचान सकोगी, कहा पहचान सकूंगा। वो लेकर इमाम के कदमों में आया, इधर नजर पड़ी, चीख उठी, यही तो वो शख्स था। अब एक जुमला मैंने कहा, इतनी रवायत बड़ी सुनाई सिर्फ इसलिए कि जब ये इमाम हो और 11 और इमाम हो, इंक्लूडिंग मौलाए कायनात, इंक्लूडिंग इमाम खुद मौलाए कायनात, जब आते हैं बीबी के बारे में बात करते हैं तो कहते हैं खुदा की कसम हम दुनिया की मुश्किल हल करते, फातिमा हमारी मुश्किल हल करती है। यह है वसीले कुबरा जिसको इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम ने फरमाया खुदा की कसम हमारी माँ फातिमा या मरियमतुल कुबरा, ये मरियम कुबरा है। और उसके बाद अजब जुमला फरमाया, फरमाया बेमारिफतहा दारतिल कुरून लूला, तुम्हें पता है हमारी माँ का नाम ले ले तो सदियां उसके नाम पर घूमती रहती हैं। ठीक है, उसको कहते हैं फातिमा। अब एक सवाल है, जब खुदा का रसूल कह रहा है फातिमा से तवस्सुल करो, ये तो नहीं कहा कि बुखार आए तो कर लेना, ये तो नहीं कहा कि घर का मसला हो तो कर लेना, ये तो नहीं कहा कि रोजी का मसला आए तो कर लेना, ये तो नहीं कहा कि मसलन औलाद ना हो तो कर लेना, ये तो नहीं कहा कि मरने की सख्तियां अगर कम करना है तो कर लेना, ये तो नहीं कहा कि बरसख में जाना तो कर लेना, है ना। फरमाया जिस इंसान को पनाह चाहिए वो मेरी बेटी से पनाह मांग ले, अल्लाह उसको साया फराहम करेगा। एक सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अब उसकी दलील सुना देता हूं और बात समेट लेता हूं। आज शबे जुमा याद रखिएगा, इसीलिए मैंने ये मौजू लिया था कि आप समझें कि हमारी शहजादी जो आज हम अय्या में फातिमिया मनाते हैं, हम उसकी सोगवारी मनाते हैं, उसके गम में आंसू बहाते हैं, उसकी जात है क्या चीज, उसकी शख्सियत है क्या चीज, जो 14 मासूमीन की नजरों का तारा हो उसको फातिमा कहते हैं। अजीजाने गिरामी, इसीलिए जिसने भी, हत्ता मैंने एक जगह इमाम छठे इमाम के जुमला पढ़ा, ऐ मजबूर इंसानों, ऐ परेशान और भटकते हुए इंसानों, इस्तगीसु बिउम्मी फातिमा, मेरी माँ का नाम लेके फरियाद करो, मेरी नाम माँ का नाम लेके फरियाद करो। इस्तगासा मतलब ही होता है जोर जोर बुलाओ। कहते क्या होगा तुम्हारा, कहते युक्दा हवाए जुकुम, अल्लाह तुम्हारी हाजत पूरी करेगा, खाली तुम्हारा काम है मेरी माँ का नाम लेके फरियाद करो। ये मैंने कहा दलील सुन लीजिए। एक दलील एक किताब से पढ़ रहा हूं, आप देखना चाहे तो ये किताब में देख सकते, करामात फातिमिया। ऐसी बहुत सारी किताब आजकल इंटरनेट पे भी अवेलेबल है कि 360 बीबी के मोजज़े, 400 मोजज़े, इस तरह की किताब आपको इंटरनेट पे भी आजकल अवेलेबल है और अलग अलग जमानों में। उसमें से एक मैं पढ़ना चाहता हूं आज। मोरक्को और जजायर, आपने नाम सुना अफ्रीकी मुल्क में से एक मोरक्को जिसको जजायर भी कहते हैं, वहां का यह वाकया है। देखिए कभी आप सोचिए कि ये कितनी बेहतरीन दलील है इस पैगंबर के हदीस की सदाकत के लिए। पैगंबर के आज कभी कभी इंसान को यह भी करना चाहिए कि आप यकीन जानते हैं कि हमारा रसूल सच्चा है, लेकिन दलील तो जब सामने मिलती है तो इंसान का दिल मुतमईन होता है कि मैं आज जनाब इब्राहिम के लिए अल्लाह ने फरमाया इब्राहिम यमी ईमान नहीं है, कहा अल्लाह ईमान है, वाकया देखकर दिल को सुकून मिल जाता है ना। ये सच्चाई है, ये एक फैक्ट है। मोरक्को का वाकया एक बच्ची का है जिसने सैकड़ों लोगों को शिया बना दिया। वो खुद कहती है कि मैं अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थी, इकलौती औलाद थी, और जब इकलौती औलाद हो और नियामतों की बहुतात हो, अल्लाह ने हम पर बहुत करम किया था
हम पूरे मुल्क में नामवर लोगों में से एक थे जिनके पास हर तरह की दौलत शोहरत नाम नमूद सब था। कहते यहां तक कि मैं सोचती थी कि अगर मेरी शादी हुई तो जिससे शादी होगी वो खुशकिस्मत तरीन इंसान होगा, इसलिए कि दुनिया की हर नियामत उसके कदमों में होगी। कहते एक वक्त आ गया शादी का, शादी हुई, मुश्किलों से चुना गया वो खानदान, और अब जब चुन लिया गया शादी हुई तो हमारे पास तो सब कुछ था, हम ससुराल गए। कहते बहुत अच्छी जिंदगी, हमारी लाइफ बहुत अच्छी गुजर रही थी, हर चीज है हमारे पास, हम दुनिया की हर नियामत से मालामाल थे। तो अब एक साल गुजर गया, दो साल गुजर गया, बहुत हंसी खुशी गुजर गया। एक दिन मेरी सास के ताने ने मुझे बेचैन कर दिया। देखिए ताना तो ऐसी चीज है किसी को भी हिलाकर रख देता है। हमारे पास हदीस में एक जुमला आया है, किसी चोर को चोर नहीं कहना, थप्पड़ मार लेना, थप्पड़ मारना आसान है उसके लिए, रोज चोर चोर कहलवाना आसान नहीं है। ये ताने का असर इतना होता है, तो आप सोच सकते हैं कि भाई, कहते ताना शुरू हो गया। जिस घर में औलाद ना हो वो कब्रिस्तान कहलाता है, जहां सन्नाटा होता है। हमारा बेटा कब तक जो है बेऔलाद रहेगा? हमारा बेटा तो औलाद नहीं रह सकता बेऔलाद। तो कहा मैंने तो शुरू शुरू में समझा ही नहीं कि मैं ही ये टारगेट हूं, मैं टारगेट हूं, पहले तो कुछ दिन मैं समझी ही नहीं। लेकिन एक दिन देखा कि मेरी ननद आई अपने बच्चों को लेकर, मेरा शौहर उसके छोटे से बच्चे को लेकर गले उठाए हुए है, बोसा ले रहा है, कह रहे हैं अल्लाह मुझे बेऔलाद नहीं रखना, और आंखों से आंसू भी टपक रहे हैं। तो मुझे लगा कि यह मसला इतना संगीन हो गया है, अब मुझे पता चल रहा है कि मेरा शौहर भी, उसको भी अब दर्द कहीं ना कहीं उसके वजूद में हो रहा है। मैंने एक बार देखा, बात किया, मैंने कहा आप क्या कह रहे हैं? तो वह कुछ नहीं कहा, मैंने तो खुद अपनी कानों से सुना है आप ये कह रहे हैं। तो अगर आपको औलाद की ख्वाहिश है तो हम चले जाते डॉक्टर के पास, मशवरा करते हैं। डॉक्टर के पास गए, कहते हमने तरह तरह के चेकअप करवाए, आजमाइश करवाए, और आजमाइश करवाने के बाद जब रिजल्ट आया तो मुरक्को के डॉक्टर ने कह दिया आप कभी भी मां नहीं बन सकेंगे। तो आप देखिए, जो हमारा वहां कहा जाता है कि जो सोने का चमचा लेकर पैदा हुआ हो, एक बार जमीन पैरों से खसकती हुई नजर आए तो उसको ज्यादा चोट लगती है। कहते हम हैरान और परेशान हो गए कि ये क्या हो रहा है। कहते बाप के पास है, तो बाप ने कहा बेटा ये अफ्रीका का मुल्क है, बैकवर्ड है, और ये है, यहां कहां डॉक्टर, यहां कोई, एक काम करते हैं हमारे उस पैसे है, तुम चले जाओ यूरोप, वहां से जाओ, वहां से डॉक्टर को चेकअप करा लो और मसला हल हो जाए। वो कहते हम चले गए। कहते हमारे पास इतनी ताकत थी कि हम हॉस्पिटल हायर कर सकते थे, वहां गए और हमने बात की, और वहां जो है 4 महीने रहे। 4 महीने के बाद पलट कर आए तो पूछा हमारे बाबा ने कि भाई बेटा क्या हुआ उसका, तुम क्या इसका रिजल्ट आया? उसने कह दिया, बाप ने पूछा क्या हुआ तो पलट कह दिया, बाबा वो कह रहे हैं कि आप कभी मां नहीं बन सकती। अब तो नाउमीदी, उम्मीद नाउमीदी में बदल गई ना, अब तो मायूसी में बदल गई ना कोई चीज, अब तो दिल, कहते हमारा दिल टुकड़े टुकड़े हो गया कि हमारे पास सब कुछ है लेकिन कुछ भी नहीं है ना। ऐसे ही तो लगता है ना इंसान को। एक अभी इसी कोरोना में देखा है, लोग बंबई में, हमने तो खुद देखा है, कहते थे ये पैसे जितना चाहिए ले लो, अब मुझे खाली हॉस्पिटल में एडमिट ले लो। डॉक्टर कहते थे नहीं, हमारे हॉस्पिटल में कोई जगह नहीं, और उसी हॉस्पिटल के दरवाजे पे दम तोड़ देता था इंसान। ये खुद अपनी आंखों से देखा, तो कुछ नहीं हो सकता था। कितने लोग क्या कर सकते थे, कोई कुछ नहीं कर सकता था ना। कहते दिल तो टूटा हुआ था,
अब जब आए तो एक बार शौहर से दिल पे पत्थर रख के कह दिया कि आप किसी और शादी कर लीजिए, अब मैं तो आपको औलाद नहीं दे सकती हूँ, तो कोई और शादी कर लीजिए। शौहर ने हमारी इज्जत और हमारा नाम और शोहरत की बिना में कहा नहीं नहीं मैं सब्र कर लूंगा, मैं सब्र कर लूंगा, लेकिन मैं तो जानती थी ये कह कुछ और रहा है और दिल में कुछ और चल रहा है, तो मुझे तो पता था, तो मैंने सुन तो लिया उसकी बात, रिएक्शन भी नहीं दिखाया, लेकिन मैं जानती थी इसके दिल में क्या है। कहते मैंने एक दिन कहा मैं घर में रहने की ताब नहीं रखती हूँ, इतने ताने मैं नहीं बर्दाश्त कर सकती, आप मुझे इजाजत दें कि मैं नौकरी कर लूँ। तो उसने कहा कि भाई तुमको क्या जरूरत है नौकरी के, पैसे कम है। उसने कहा नहीं मैं पैसे के लिए नहीं नौकरी, मैं अपने दिल को सुकून पहुंचाने के लिए नौकरी करना चाहती हूँ। क्या करोगी? कहे छोटे बच्चों को पढ़ाने के लिए मैं एक स्कूल में टीचर बन जाऊँ। ठीक है बन जाओ। उसने एक जुमला लिखा, कहते खुदा की कसम महीनों हुए थे अभी टीचरी करते हुए, एक दिन अल्लाह का अजब करम नाजिल हुआ मुझ पर, कहते मैं बस सर्विस आती थी लेने के लिए, उस पर बैठी और एक किताब खुली हुई देखी जिस पे रसूलुल्लाह का ये जुमला लिखा हुआ कि लोगों को मुखातब करके फरमाया ए इंसानों जब कोई तुम्हारा हाथ थामने के लिए तैयार नहीं है उस वक्त मेरी बेटी तुम्हारा हाथ थाम लेगी। कहते खुदा की कसम ये देखिए जब किसी का दिल टूटा हो ना, हमारे वहां ये कहा जाता है कि डूबते को तिनके का सहारा काफी होता है ना, ये कहा ही जाता है और ये सच्चाई भी है। इंसान हाथ पैर तो जरूर मानता है ना। अब कहती है मुझे जैसे दुनिया में जिस तरह नाउमीद थी उसी तरह दूर कहीं उम्मीद अदर रही, मेरे जज्बात आंसुओं की शक्ल में बह निकले, मैं इतना भी नहीं अपने आप को काबू में रख सकी कि बस है बच्चे हैं ये है, चीख मार के रोने लगी कि ए अल्लाह के रसूल मैंने पहले क्यों नहीं इस वसीले को ढूंढ लिया, क्यों नहीं ढूंढ लिया। कहती यहां तक कि बस ड्राइवर ने ब्रेक मारा रुका और मेरे पास आया, टीचर हुआ क्या है आपको? कहते रोना तो बात नहीं कर सकती थी, इतना मेरे जज्बात आंसुओं की शक्ल में बह रहे थे, मैंने उसको इशारों में समझाया ले चलो मुझे कुछ हुआ नहीं है तुम ले चलो खाली बस। कहते बस लेकर आई मेरे घर के सामने, मैंने वो किताब पकड़ा, कहते किताब पकड़ा और सीधे अपने बेडरूम में गई, औंधे मुंह उस किताब को रखा बेड पर, वो हदीस देखती थी चीख मार के रोती थी कि अल्लाह के रसूल दुनिया मुझे ठोकरों में ले रही है, मुझे कोई पना देने वाला नहीं है। कहते मैं थक के कब तक रोती रही मुझे नहीं पता, थक कर कब सो गई, उस वक्त सो गई मुझे नहीं पता, लेकिन इधर जैसे ही सोई थी मैंने देखा कि इस खिड़की से एक नूर मेरे कमरे में आया। कहते फिर वो नूर मुजस्सम हो गया, एक हिजाब में एक औरत मेरे सामने खड़ी थी और कहती बेटा तुझे दुनिया ठुकरा सकती है लेकिन मैं तुझे पनाह देने के लिए आई हूं, आ मैं तुझे पनाह दे दूं, आ मेरी नूरे नजर पनाह दे। कहती मेरा दिल इतना टूटा हुआ था, मैंने देखा मैं एक ऐसी जगह बैठी हूं पत्थर पे, मैंने कहा बीबी मैं उठ नहीं सकती हूँ, मेरे वजूद में बड़ा दर्द हो रहा है मैं उठ नहीं सकती हूँ। कहा बेटा हाथ तो फैला मैं तुझे पनाह दूंगी आ। कहा हाथ फैलाया, हाथ पकड़ा, उठाया, कलेजे से लगाया, उसके बाद बड़ा अजब जुमला कहा, आप जहरा के इस गम को भी समझ सकते एक जुमले से, फरमाया बेटा मैं तुझे औलाद तो दे रही हूँ लेकिन एक शर्त है मेरी कि उस बेटे का नाम अली रखना। ऐ मेरी नूरे नजर उसका नाम अली रखना। उससे कहा बीबी अगर मैं आप सहारा देंगी तो मैं क्यों नहीं नाम रखूंगी, मैं वादा करती हूं मैं उसका नाम अली रखूंगी। कहते बस ये कहना था बीबी मेरी नजरों से ओझल हो गई, इतने में थोड़ी देर शायद गुजरी हो कि मेरा शौहर आया, एक बार
उसने मुझे देखा और मैं उठ के बैठ गई थी, तो एक बार मुझे देखता है, पूछता है किस बाजार से घूम के आ रही हो, कौन सा इत्र खरीद के लाई हो कि हमने आज तक ऐसी खुशबू नहीं सूंघी है, तुम बताओ तो सही कि हुआ क्या है। उसने कहा नहीं मैं तो कोई बाजार नहीं गई। कहा नहीं एक बार उठो तो सही, जरा देखो कमरे की फिजा में कैसा इत्र जो है बसा हुआ है। कहते उठी, अब जो मैंने भी सूंघना शुरू किया तो मुझे तो सारा मंजर जो है मेरी नजरों के सामने था, लेकिन खौफ ऐसा था कि मैं शौहर से कह नहीं सकती थी, मैं शौहर से बयान नहीं कर सकती थी। मैंने कहा हाँ मुझे भी ऐसा लगता है लेकिन मुझे वजह नहीं पता है। कहते चंद दिन नहीं हुए थे कि एक बार मेरी तबीयत खराब हुई, मैं जानती तो थी इसलिए डॉक्टर के पास तन्हा गई और डॉक्टर से कहा मेरी हालत ऐसी हो रही है। डॉक्टर ने एक चेकअप किया, उसके बाद मुझे खुशखबरी सुनाई, तू मां बन रही है। अरबाब अजाब, मैंने ये वाकया सुनाया इसलिए हम गुनहगार हैं, हम सब गुनहगार हैं, आज कोई ऐसा नहीं है जिसने गुनाह ना किया हो। एक बार आकर कहो शबे जुमा है, हमारे आमाल हमारे आका की खिदमत में पेश होंगे, हम कहे तो सही मौला हम गुनहगार हैं, आपकी माँ का वास्ता हमारे गुनाहों को अल्लाह की बारगाह में बख्शवा दीजिए। मौला हमारा गुनाह आपके वजूद को तड़पाए नहीं, आपके वजूद को सुकून का सबब बने। अरबाब अज़ा वो कहती है कि वो चेकअप आजमाइश लेकर वो चेकअप लेकर घर आई, लेकिन मैंने शौहर से कुछ नहीं कहा, मैंने ये बात छुपाए रखी। फिर जब कुछ दिन और गुजर गए तो एक दिन मैंने शौहर से कहा आपको पता है। उसने कहा क्या पता है, आज तो बहुत खुश नजर आ रही हो। कहा हाँ तुमको दिख रहा है ना मैं बहुत खुश नजर आ रही हूं। कहा हाँ मुझे दिख रहा है कि तुम बड़ी खुश नजर आ रहे हो। कहा मैं एक बात कहूं मानोगे, यकीन करोगे। कहा हाँ बताओ तो सही, क्यों नहीं यकीन करूंगा। कहा मैं मां बनने वाली हूं, ये सुनना था, क्या क्या कह रही हो तुम, मां बनने वाली हो। कहा हाँ मैं मां बनने वाली हूं, आप जानते। कहा नहीं मैं नहीं जानता हूं। कहा शौहर को मेरे यकीन नहीं आया, उसने कहा मैं खुद तुम्हें डॉक्टर के पास ले चलता, मैं तुम्हें डॉक्टर के पास ले चलता। डॉक्टर के पास ले गए, डॉक्टर ने चेकअप किया, मुस्कुराती हुई आई, कहा तुम्हारी बीवी 100% सच कह रही है और इतने तो महीने भी गुजर गए हैं। कहते वो मेरा शौहर पागल हो गया, दीवानों की तरह मुझे घर में लाया और खुशी से नाचता था और पूछता था तुझे किसने मां बना दिया। कहते मैंने वाकया बयान करना शुरू किया, तुम्हें पता है यह हदीस। कहा नहीं मैं नहीं जानता हूं। कहा तुम्हें पता है ये किताब में लेकर आई थी। कहा मैं नहीं जानता हूं। कहा मैंने जब पूरा वाकया बताया तो उसने कहा कि अब मुझे यकीन आ गया, यह पैगंबर की बेटी ही है जो कर सकती है, कोई और नहीं कर सकता है। और बाब ऐसा वो कहती है कि जब मैंने ये सुना तो मैंने एक जुमला उससे कहा, हमने पैगंबर की बेटी के बारे में क्या जाना है, हम तो सिर्फ जानते हैं फातिमा पैगंबर की बेटी थी, आओ उस एहसान का बदला तो दे, हम कुछ तो करें बीबी के लिए, पहले तो हमें बीबी की हैसियत बताओ। कहते मैं बाजारों के चक्कर लगाती थी, अपने उलमा के पास जाती थी, जो मुझे वाकया के बाद सुनाना है वो जुमला ये है कि वो कहती थी एक के पास, दूसरे के पास, तीसरे के पास, चौथे के पास जाती थी, बताओ पैगंबर की बेटी कैसी थी, उसके हालात क्या थे। कहते थे सब सुनते थे। कहते हाँ पैगंबर की बेटी है, कोई हकीकत बयान करने को तैयार नहीं। कहते मैं थक गई, एक दिन शाम हो गई आ रही थी, किसी ने पूछा क्या बात है बहुत थकी हुई नजर आ रही हो। कहा मैं बहुत दिनों से एक मसले के लिए परेशान हूं, कुछ समझ में नहीं आता। पूछा मसला क्या है। कहा मैं पैगंबर की बेटी के बारे में कुछ जानना चाहती हूँ। कहा तो इसमें परेशानी का है, क्या मुझे कोई किताब ऐसी नहीं मिल रही है। तो उसने कहा तुम कैसी हो, तुम्हारे घर में किताब मौजूद है, तुम बाहर ढूंढ रही हो। कहा नहीं मेरे घर में नहीं है। कहा एक बार इंटरनेट पे बैठ जाओ, खाली फातिमा बिनत मोहम्मद लिखो, देखो तुम्हें बीबी की हिस्ट्री कैसे पता चलती है, तारीख कैसे पता चलती है। लेकिन अरबाब ऐसा जानते हो, जैसे ही कहती मैं दौड़ कर घर आई, मैंने वो टाइप किया और जैसे ही टाइप किया बीबी की मुसीबतें आती थी, मैं चीख मार कर रोती थी। कहते बीबी का एक एक जुमला जब रवायतों में पढ़ती थी, मैं कहती थी नहीं ये शिया है, ये शिया झूठ बोलते हैं, ये क-
कैसे हो सकता है कि पैगंबर की बेटी पर ऐसी मुसीबत नाजिल हो जाए, ये हो नहीं सकता है। कहते एक बार मैंने प्रिंट आउट निकाला, उलमा के पास ले गई, ये क्या है? कहते थे वो, कहते थे शिया ने कहा है। कहा मैं शिया की बात नहीं कर रहा हूं, ये किताब में तुम देखो, बताओ तो सही। कहते जब वो सर झुका लेते थे तो धीरे धीरे मुझे समझ में आ गया। और कहती है समझ ही में नहीं आया, कहते मैं अपना गम भूलने लगी, कभी भी मैं कौन हूं, मेरी हैसियत क्या है जब आपके पहलू पे दरवाजा गिरा दिया जाए। बीबी जब आपकी पसलियां टूट गई, कोई आपकी फरियाद सुनने वाला ना था, तो मैं तो एक थोड़े से ताने से घबरा गई थी। नहीं बीबी, अब मुझे अपना गम नहीं तुम्हारा गम अजीज है। उसने ये कहा, और कहा ही नहीं बल्कि इसी से उसने बहुत सारे लोगों को रास्ता दिखा दिया। मैं एक जुमला कहना चाहता हूँ, इतने सालों के बाद जो बीबी के मसायब को पढ़ता है उसकी हालत यह होती है, कोई अली के दिल से पूछे, कोई हसन के दिल से पूछे, कोई हुसैन के दिल से पूछे, आए माँ को खुदा न करे कोई किसी के सामने ये मंजर आए। आप जरा तसव्वुर करें, मैं एक दो जुमले कहना चाहता हूँ, बीबी की हालत कैसी थी। एक रवायत मुझे खाली आपको सुनाना है और मजलिस मैंने मुकम्मल कर ली। तारी अल्लामा मजलिसी ने लिखा है कि बीबी की इस हालत के बाद एक कनीज बीबी के लिए इमाम ने खरीदा जिसका नाम सलमी था। एक दिन सलमी कहती है या सलमा कहती है कि हम घर से बाहर निकले, हम अपने आका का इंतजार कर रहे थे, आका का इंतजार कर रहे थे, घर के बाहर निकले तो मेरी जो है मेरी हालत मुतगैर हो गई, मैं बेचैन हो गई। बेचैन होकर दरवाजे में खड़ी थी, देखा इमाम आ रहे हैं। जब इमाम को आते हुए देखा तो इमाम ने पूछा बहुत परेशान हो? कहा मौला परेशानी नहीं हूं, अपनी फातिमा का हाल जल्दी से जान लीजिए। अरे मेरे आका, अरे मैं वो मंजर देख के आ रही हूँ, मुझे लगता है बीबी अब तक लबों की मेहमान है। ये सुना अली घर में गए, अली घर में गए, तारीख ने लिखा, अल्लामा मजलिसी लिखते हैं घर में गए, बीबी के चारपाई में बैठे, आको बीबी के सर को आगोश में लिया, आगोश में लेने के बाद आवाज दिया, जहरा ए जहरा मुझे आवाज दो। अली कहते हैं मैंने तीन बार जहरा कहा लेकिन बीबी ने कुछ जवाब न दिया। एक बार कहा या बिन्त रसूलल्लाह, ए बिन्त रसूल, अरे मेरी बात पे जवाब दीजिए। बीबी का जवाब ना आया। एक बार इमाम ने देख कर फरमाया, बड़ा अजब जुमला रवायत का, कल्लमीनी, बीबी मुझसे बात कीजिए वरना अली इब्ने अबी तालिब अब जिंदा न रहेगा। बीबी मुझसे बात कीजिए, मैं अली बात कर रहा हूँ। रवायत कहती है जैसे ही ये कहा बीबी ने आंखें खोली और आंखें खोलने के बाद जोर जोर रोना शुरू किया। अली ने पूछा बीबी क्यों रो रहे? रोना तो मुझे चाहिए, आप मुझसे जुदा हो रही है। कहा अली, अरे तुम्हारी मुसीबतों को याद करके रो रही हूँ। अली तुम्हारे मेरे बाप, तुम पर वो सितम होगा। मैं एक जुमला कहना चाहता हूँ, बीबी ये मदीना है, अली पर कोई सितम होगा लेकिन इस तरह तो ना होगा। ज़ैनब खैमे से निकली, अरे क्या देखा, शिमर मलो सीने में बैठा हुआ कुंद खंजर चलाना चाहता है, आवाज देती है ए मेरे साथ, अरे मेरा भैया ज़िबा हो रहा है और तू खड़ा देख रहा। हुसैन ने इशारा किया, बहन खैमे में पलट जाओ, मैं अभी जिंदा हूँ। बीबी पलट तो रही थी लेकिन मुड़ मुड़ के देखती जा रही थी। एक बार खैमे में आई, सैयद सज्जाद का शाना हिलाया, मेरे लाल उठो, अरे करबला में कयामत गुजर गई, अरे देखो तो सही, आवाज आ रही है अला कुतल हुसैन में करबला, अला ज़ुबहल हुसैन में करबला। ألا لعنة الله على القوم الظالمين سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون إلهي بحق زهرة وأبيها وبعلها وبنيها
وسر المستودع فيها بعدد ما حاط به علمك. اے اللہ ہم سب کو بی بی کے غم میں معذور فرما. اے میرے معبود ہم سب کو بی بی کے عزاداروں میں قرار فرما. اے اللہ وارث زہرا کے ظہور میں تعجیل فرما, زمین کو آقا کے ظہور کے لیے آمادہ فرما, ہم سب کو آقا کے حقیقی غلاموں میں شمار فرما. اے میرے معبود تجھے محمد اور آل محمد کا واسطہ, ہم حاجت مند ہیں, ہماری حاجتوں کو اپنی درگاہ سے قبول فرما. اے اللہ ہمارے ڈھیر سارے گناہوں کو معاف فرما, ہمارے مختصر سے اعمال کو قبول فرما. اے اللہ جو مومنین بیمار ہیں انہیں شفا عاجل و کامل عطا فرما, جو اس دنیا سے گزر چکے ان کی مغفرت فرما, انہیں جوار امام جگہ عطا فرما. اے اللہ ہمیں نور آل محمد سے مزین فرما. اے اللہ مومنین جہاں بھی ہیں ان کی جان و مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. اے اللہ جو اپنے حق کے لیے لڑ رہے ہیں ان کا حق انہیں جلد از جلد واپس فرما, ظالموں کے شر سے انہیں نجات عطا فرما, اسلام کے سر پرچم کو بلند فرما, کفر و نفاق کے پرچم کو سرنگو فرما. اے اللہ اس دنیا میں محبت اہل بیت اور آخرت میں شفاعت اہل بیت نصیب فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.